today we had a meeting regarding G20, a historical summit which is going to be held in our city Itanagar in coming days. Within few days, that is 24th and 25th of this month. See, regarding this, we had a in detailed discussion events and the charter of duties given to us by our state government. G20 program is being headed by our honorable speaker, P.D. Sona ji. Me along with my learned commissioner, we had a series of meeting with honorable speakers and other dignitaries of the state. Thereby, some duties specifically given to us, for that we had a detailed discussion just a while back now. Friends, through you, we would like to appeal to the people of the entire Itanagar Municipal Corporation jurisdiction that this summit, this international G20 summit, is a very, very prestigious and big summit in, say, 20 countries and 40 representatives going to attend here. Technically, there is a recognized 20 countries, but when, since India is presidency this time, India has got that extra power to invite other countries to whom deem our president and prime minister fit to be a member of this summit. So fortunately, if I say particularly, among northeastern regions, there are few places which has been pinpointed and selected. Fortunately, Itanagar is one of among the place selected for the dignitaries, for the honorables going to visit in our state shortly. The inner meaning of G20, guys, you all knows, but still, from my side, I am to tell you that this is the globally platform. Just in meeting, I had a discussion with my friends where the economic reforms are being discussed. See, this is a universal phenomena sometime. Economically, many advanced country, a developed country, I mean, developed country also, sometimes it used to fluctuate as per situation. You can take well example of now Ukraine and Russia also. In case of wheat producer, this is the highest two countries in the world, number one, what we should say. But still, if some disturbances cropped out, naturally there is an issue. So in nutshell, if I say this G20, today we call so-called G20, it was a G7 before. G7, what we call before. Then after, it has enacted more countries. And fortunately, this time India are being presidents this summit for a prolonged year. We started December 2022, and it will be in India till November 2023. कैलेंडर वाइज जैसे आपको हर सिटी में होगा, तो हम सिंपल में बता देना चाह रहा है, इटानगर का आदमी जब ज्यादा अंग्रेजी बोलेगा तो जैसे समझ में नहीं आएगा कि G20 का फायदा क्या है इटानगर। G20 का फायदा यह है, देश के किस कोने में कौन सा सिटीजन लोग किस स्टैंडर्ड में रहता है वो देखेंगे। वो देखने का बाद जो इंटरनेशनली ब्रेनी आदमी, जो एक्सपर्ट आदमी लोग जो है, सारा दुनिया को उस गति में, उस रिदम में, माने उस स्पीड से ले जाने के लिए वो लोग चर्चा करेंगे। ये नहीं कि आपका इसमें, हम लोग का अर्जेंटीना मेंबर है, जैसे फ्रांस मेंबर है, वहां का दूर दराज का
स्टेट लोग, दूर दराज का कैपिटल सिटी लोग का रहन सहन कैसा है, आने वाला समय का टारगेट क्या है, उसका सोच कैसा है वो आदमी लोग का, इसका विषय में चर्चा करते हैं। तो आप समझ नहीं सकते ये कितना इम्पोर्टेंट है हमारा अरुणाचल के लिए। अब दिल से सुनने का है, निगेटिव का कोई सवाल ही नहीं है। तो हमारा ईटानगर को देखने के लिए 100 से भी अधिक डेलीगेट्स यहाँ आ रहा है। उसका चलते हम लोगों को क्या करना है, हम लोग ने तय किया कि जितना 20 वार्ड्स में उन लोगों का ये भी प्रोग्राम है कि हम साइट सीइंग करेंगे, अपना सीएमओ से वो लोग अपना कहाँ साइट सीइंग करना है, किस होटल में रहना है, कहाँ में गुजारा बसारा करना है, सारा अरेंजमेंट A1 है। हम लोगों को द सिटीजन ऑफ ईटानगर को हम लोगों का ड्यूटी है कि हम लोग जब मेहमान आएगा तो हम क्या दे सकते हैं, हम रिस्पेक्ट देना है, हमारा बॉडी लैंग्वेज सही होना है, सिटी में हमारा वो गंदा कचरा नहीं फेंकना है। इसे G20 नहीं होने से भी हम लोग के लिए भी तकलीफ है। ये बात को हम लोग आज पहला बार नहीं कर रहे हैं, एक क्लियर कट आप लोगों को मैसेज दे रहा है। हमारा 4-5 रोज पहले से हमारा कमिश्नर साहब ने अभी रिपोर्ट किया कि हम लोग अभी पेनल्टी ईटानगर म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन न किया है, लोग करना चाहेगा। हमारा आदेश है, ये गुवाहाटी हाईकोर्ट से आदेश है, सारा देश प्रदेश में ऐसा कोई नियम है, इसलिए वो नियम को हम लोग इस पर 2016 सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट का एक्ट के तहत हम लोग काम कर रहे हैं। हम लोग के पास कुछ एक कानून है, नियम है, उसका तहत काम कर रहे हैं। कभी कभार ये भी गलत मैसेज चला जाता है कि ये लोग पैसा फाइन कर रहा है, फोर्सिबली कर रहा है, ऐसा नहीं। हम लोग अवेयरनेस देना चाहता है, ईटानगर को भी हम लोग उस दर्जा में ले जाना चाहता है, उस गति में ले जाना चाहता है जो बाकी स्टेट पहुंच गया, बाकी देश पहुंच गया। तो उसका सबसे बड़ा ये अपना सीरी सबसे बड़ा रास्ता जो है, ये सबसे हाईएस्ट रास्ता है G20 मीटिंग। तो इसलिए बारी बारी से बता रहा है, ये मीटिंग आने से पहले हम लोग का 18 से लेके अभी हम लोग निर्णय किया 22 तक हर वार्ड में साफ सुथरा काम चलेगा। हम लोग बारी बारी से अपना जितना मैं हमारा 20 कॉरपोरेटर्स को मैं तहे दिल से सबको गुजारिश कर रहा हूँ कि अपना वार्ड मेंबर को लेके, अपना वर्कर्स को लेके कमिश्नर साहब से कॉन्टेक्ट करके पूरा अपना अपना वार्ड को चमकाइए। हम हमेशा से बोलते हैं अपना अपना घर को साफ, मतलब ईटानगर साफ। ये एक तो हमारा सीरियस मैसेज है आप सबका माध्यम से। दूसरा, जब डेलीगेट्स लोग यहाँ आएंगे, हम लोग का जैसे ट्रेडिशनल ड्रेस हो सकने से, वैसे 15 तारीख को स्टेट में एक तो कानून लगा रखा है ट्रेडिशनल पहनना है, लेकिन ट्रेडिशनल पहनना है आपको, जब गाड़ी का मूवमेंट होगा तब आपका इंसानियत को, बॉडी लैंग्वेज को दिखाना है, तब पता चलेगा कि ईटानगर ऐसे होता, बल्कि सारा दुनिया में मालूम होगा। बस वही था आप लोगों को खास करके आज का मीटिंग के बारे में जो ब्रीफिंग कर देना, पब्लिक को अपील करना ये है कि साफ सुथरा रहिए। हम लोग सारा सिटी को अभी सजाएगा, बंटिंग्स जो लगेगा आपको पूरा सिटी को हम लोग सजाएंगे, और जो अलग अलग रास्ता को, जो पेडेस्ट्रियन को, और अपना जो वहां का जो इंटरनेशनल जो नियम है प्रोटोकॉल से, उसको सरकार खुद कर रहा है, अलग अलग डिपार्टमेंट सब कर रहा है। सिर्फ ईटानगर वासी को ये करना है कि आप तहे दिल से आदमी को वेलकम करना है, कहीं भी मिलने से आप स्वभाव अच्छा होना है, और हॉस्पिटलिटी दिखाना है। तो ये चंद शब्दों के साथ आप सबको, मीडिया बंधु को भी हम यही अपील करना चाहेगा कि G20 जो है सबके लिए है, देश के लिए है, प्रदेश के लिए है, खास करके ईटानगर के लिए है। इसका बहुत बड़ा मतलब निकलेगा हम लोग सही ढंग से काम करने से, और मुझे उम्मीद है ईटानगर वासी आप सबका माध्यम से सुन के पक्का सही ढंग करेगा। कुछ भी चूक हो जाएगा, हम लोग का टोल फ्री नंबर है, अपना एप्स है IMC 101, कमिश्नर लिखा तेजी जी, असिस्टेंट कमिश्नर, अपना जो ऑफिसर है, ये दोनों का मोबाइल 24/7 ऑन है। डाउन द लाइन जो अलग अलग ऑफिसर करके रखा हुआ है वो सब तैयार है। आप लोग भी कुछ होने से भी आप संपर्क करिए, वी आर देयर 24/7।